गुरुमुख की जीवन मर्यादा सद्पुरुष की भक्ति सेवा ही करती है। वे जाकर सत्य में ही समा जाते हैं। सत्य ईश्वर के अलावा अन्य कोई दूसरा नहीं। माया के मोह में फंसकर दुनिया बड़ी व्याकुल होकर मरती है। जो गुरुमुख होता है वह केवल एक ईश्वर को ही जानता है और एक ईश्वर की भक्ति करके सुख पाता है। हे भगवान, समस्त जीव जंतु तुम्हारी शरण में हैं। यह जगत एक चौपड़ की खेल है। तूने जीवों को इस खेल की कच्ची पक्की गोटियां बनाया है। तू स्वयं ही जीवों की देखभाल करता है। तू स्वयं ही जीवों से काम काज करवाता है और तू स्वयं ही इन्हें गुरु से मिलाकर अपने साथ मिलाने वाला है। हे प्रभु, जो जीव तुझे प्रत्यक्ष देखते हैं तू उन्हें स्वयं ही अपने साथ मिला लेता है। तू स्वयं ही समस्त जीवों में विद्यमान हो रहा है। हे नानक, भगवान जी स्वयं ही सर्वव्यापक है, परंतु इसका ज्ञान गुरुमुखों को ही होता है। माज महला तीजा, अमृत वाणी गुर की मीठी, गुरमुख बिरले कीने चख डीठी, अंतर परगास महारस पीवे, दर सच्चे शब्द बजावणिया, हाँ बारी जी बारी गुर चरणी, चित लावणिया, सतगुर है अमृत सर साचा, मन नावे मैल चुकावणिया, रहाउ तेरा सच्चे किन्ने अंत ना पाया, गुर प्रसाद किन्ने बिरले चित लाया, तुद सला है ना रजा कबहू, सच्चे नावे की भूख लावणिया, एको वेखा अंबर ना बिया, गुर प्रसाद दी अमृत पिया, गुर के शब्द तीखा निवारी, सहजे सुख समावणिया, रतन पदार्थ पल्लर त्यागे, मन मुख अंधा दूजे भाई लागे, जो बीजे सोई फल पाए, सुपने सुख ना पावणिया, अपनी कृपा करे सोई जन पाए, गुर का शब्द मन बसाए, अन दिन सदा रहे भय अंदर, भय मार भर्म चुकावणिया, भर्म चुकाया सदा सुख पाया, गुर प्रसाद परम पद पाया, अंतर निर्मल निर्मल वाणी, हर गुण सहजे गावणिया, सिमरत सासत वेद वखाणे, भर में भूला तत्त न जाने, बिन सतगुर सेवे सुख न पाए, दुखो दुख कमावणिया, आप करे किस आखे कोई, आखण जाइए ते भूला होई, नानक आपे करे कराए, नामे नाम समावणिया। इस पद में वाणी का फल एवं सबरूप विद्यमान है। अमृत रूपी गुरु की वाणी बड़ी मीठी है। कोई बिरला गुरुमुख ही इसको चख कर देखता है। जो इस अमृत रूपी महारस का पान करता है उसके हृदय में ज्ञान का प्रकाश हो जाता है और सत्य प्रभु के दरबार में अनहद शब्द बजने लगता है। मैं उन पर तन मन से न्योछावर हूँ जो गुरु के चरणों में मन को लगाते हैं। सत गुरु अमृत का सत्य सरोवर है। जब मन इसमें स्नान करता है तो वह अपने विकारों की मैल दूर कर लेता है। रहाउ हे सत्य स्वरूप ईश्वर, तेरा अंत कोई भी नहीं जानता। गुरु की दया से कोई बिरला पुरुष ही तेरे चरणों में अपना मन लगाता है। इतनी बड़ी शुद्धा सत्य नाम की मुझे लगी हुई है कि तेरी उपमा करने से मुझे कदाचित तृप्ति नहीं होती। मैं केवल एक ईश्वर को देखता हूँ और किसी अन्य दूसरे को नहीं। गुरु की दया से मैंने नाम रूपी अमृत पान कर लिया है। गुरु के शब्द से मेरी तृष्णा बुझ गई है और मैं संभाविक ही सदैव सुख में लीन हो गया हूँ। ज्ञानहीन मन मुख व्यक्ति माया के प्रेम में लीन हो जाता है और रतन जैसे अमूल्य नाम को व्यर्थ ही त्याग देता है। वह जैसा बीज बोता है वह तैसा ही फल पाता है, जिसके कारण स्वप्न में भी उसे सुख प्राप्त नहीं होता।
जिस मनुष्य पर परमात्मा जी अपनी दया करते हैं वही गुरु को प्राप्त करता है। गुरु के शब्द को वह अपने हृदय में बसाता है। दिन रात वह सदा ही प्रभु के भय में रहता है और यम के भय को मिटाकर वह अपने संशय को निर्वृत कर देता है। जो व्यक्ति अपने मन का भ्रम संशय दूर कर देता है वह सदैव ही सुखी रहता है। गुरु की कृपा से वह परम पद मोक्ष प्राप्त कर लेता है। निर्मल वाणी से उसका अंतर्मन भी निर्मल हो जाता है और वह सहज ही भगवान की महिमा स्तुति करता रहता है। पंडित स्मृतियों शास्त्रों एवं वेदों की कथा लोगों को सुनाता रहता है परंतु वह स्वयं ही भ्रम संशय में पड़कर भटकता रहता है और परम सत्य ब्रह्म परमात्मा को नहीं जानता। सतगुरु की सेवा किए बिना उसको सुख नहीं मिलता और वह दुख ही दुख अर्जित करता है। परमात्मा जी स्वयं ही सब कुछ करता है फिर किसी को कोई क्या समझा सकता है। किसी को समझाने की तभी आवश्यकता है यदि वह भूल करता हो। हे नानक परमात्मा जी स्वयं ही सब कुछ करता और जीवों से करवाता है। नाम सिमरण करके जीव नाम में ही लीन हो जाता है। माज महला तीजा आपे रंगे सहज सुभाए गुर के शब्द हर रंग चढ़ाए मन तन रता रसना रंग चलूली भय भाई रंग चढ़ा बनिया हाँ बारी जी बारी निर्भव मन बसा बनिया गुर कृपा ते हर निर्भव ध्याया विख भव जल शब्द तरा बनिया रहा मन मुख मुग्ध करह चतुराई नाता धोता थाई न पाई जे हा आया ते हा जासी कर अब गण पछोता बनिया मन मुख अंधे किछु न सूझे मरण लिखाई आए नहीं बूझे मन मुख कर्म करे नहीं पाए बिन नावे जन्म गवा बनिया सच करणी शब्द है सार पूरे गुर पाइये मुख द्वार अन दिन वाणी शब्द सुनाए सच राते रंग रगा बनिया रसना हर रस राती रंग लाए मन तन मोहया सहज सुभाए सहजे प्रीतम प्यारा पाया सहजे सहज मिला बनिया जस अंदर रंग सोई गुण गावे गुर के शब्द सहजे सुख समावे हाँ बलिहारी सदा तिन विट है गुर सेवा चित लावणिया सच्चा सच्चो सच पतीजे गुर प्रसादी अंदर भीजे बेस सुथान हर गुण गावह आपे कर सत मनावणिया जिसनो नदर करे सो पाए गुर प्रसादी हउमे जाए नानक नाम बसे मन अंतर दर सच्चे शोभा पावणिया। भगवान जी सव्यम ही जीव को सहज स्वभाव द्वारा अपने प्रेम में रंग देता है और गुरु के शब्द द्वारा अपने प्रेम का रंग चढ़ा देता है। उसका मन एवं तन प्रेम में रंग जाता है और उसकी जीवा पोस्त के पुष्प की भांति लाल वर्ण धारण कर लेती है। भगवान जी उसे यह नाम रंग उसके मन में अपना भय एवं प्रेम उत्पन्न करके चढ़ाता है। मैं उन पर न्योछावर हूँ मेरा जीवन उन पर कुर्बान है जो निडर परमात्मा को अपने हृदय में बसाते हैं। गुरु की दया से वे निर्भय परमेश्वर को स्मरण करते हैं और उनकी वाणी द्वारा विशाले संसार सागर को पार कर जाते हैं। रहाऊ मन मुख मूरख व्यक्ति चतुरता करता है अपने स्नान व स्वच्छता के बावजूद वह स्वीकृत नहीं होता। जिस तरह वह जगत में आया था वैसे ही पापों पर पश्चाताप करता हुआ चला जाता है। ज्ञानहीन मन मुखों को कुछ भी ज्ञान नहीं होता क्योंकि वह प्रारंभ से ही अपनी किस्मत में अपनी मृत्यु के लेख लिखवा कर जगत में आते हैं।
वे अपने जीवन मनोरथ को नहीं समझते, मन मुख कर्म करते रहते हैं, परंतु उन्हें नाम प्राप्त नहीं होता। नाम वहीन होकर वह अपना जीवन व्यर्थ ही गवा देते हैं।